When you are suffering from cough and cold, आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन रह जाता है, वो है कि सोकर उठो और वापस सो जाओ, क्योंकि अभी भी आपके हिसाब से टाइम परफेक्ट नहीं है। बस आपको किसी भी तरीके से वक्त काटना है। अब इस वक्त को गुजारने के लिए आप तरह तरह की चीज़ें करोगे। मैं भी वही करता हूँ जिस काम में मुझे अक्सर मज़ा आता है। ऑफ कोर्स मेरे को कंटेंट क्रिएट करना अच्छा लगता है, और इसमें ना चाहते हुए भी कुछ ना कुछ चैलेंजेस तो होते ही हैं। बहुत ज़्यादा टफ नहीं है तो बहुत ज़्यादा ईजी भी नहीं है। इफ़ यू वॉन्ट टू डॉक्यूमेंट एनीथिंग देन यू हैव टू शूट। पर ये ज़रूरी भी नहीं है कि ऑल थिंग्स आर गोइंग परफेक्टली, बिकॉज आई एम स्टिल हैविंग सो मच वर्क टू डू।